और चटनी को हम पहले पानी में भिगो देंगे। 1 कप के बराबर पानी डालेंगे, उसमें हम पहले पानी को भिगो लेंगे और थोड़ी देर के लिए रख देंगे। इसका प्रोसीजर बाद में करेंगे, तकरीबन आधा घंटा रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम इसमें जो हमने पल्प को थोड़ी देर पहले भिगोया हुआ था, उसको सारे को हम इसमें डाल लेंगे ताकि हमारा अच्छी तरह ये हो जाए। एक गिलास हमने पहले डाल दिया, 1 गिलास हम इसमें और डाल देंगे। ये सारा पल्प हमने निकाल लिया है, सारा का सारा। ये 1 पाव इमली थी, इसमें मैंने 2 गिलास पानी शामिल किया है। जब इसमें हमने पानी शामिल किया है तो अब हम इसमें 4-5 खजूरें शामिल करेंगे, जिसकी हमने गुठली निकाल दी है। और 1 पाव ये हमारे पास इमली है, इसके बराबर ही हमने 1 पाव हमने इसमें गुड़ शामिल करना है। गुड़ को थोड़ा हमने कूट लिया ताकि ये अच्छी तरह हो जाए। इसमें हम किशमिश शामिल करेंगे, थोड़ी सी, तकरीबन 1 मुट्ठी बराबर कर लेंगे शामिल। 1 चाय की चमची हम इसमें कुटी हुई काली मिर्चें शामिल करेंगे और थोड़ा सा पिंच के बराबर हम चुटकी हम इसमें नमक, काला नमक शामिल कर देंगे। 2 हमने गोल का लाल मिर्चें शामिल कर देंगे। एक चमचा इसमें हम 1 खाने का चमचा इसमें नमक शामिल कर देंगे, सादा नमक जो हमारे पास होता है, ये हस्बे जायका शामिल करेंगे। 1 चमचा हम इसमें खाने का इसमें शामिल करेंगे सुरख मिर्चें पिसी हुई। ऑयल हम थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे, सिर्फ वो शाइनिंग के लिए, ताकि इमली की शाइनिंग हो। हल्की आंच में हमने इसको पकाना है ताकि ये थिक हो जाए, ये गाढ़ी हो। अगर आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भूल जाते हैं तो दरमियान में आप कह सकते हैं अब वालो ऑफ करो। ये हमारा जज़ब होना चाहिए, जो हमने इसमें गुड़ शामिल किया है, गुड़ को इसमें जज़ब हो जाना चाहिए। देखिए, जब हम बाज़ार से कोई चीज़ लेने के लिए जाते हैं तो वो इतनी अच्छी नहीं हमें मिलती। मिसाल के तो इमली की चटनी को हम ले लेते हैं, अगर बाज़ार में जाएंगे तो वो हमें पतली सी मिलेगी, बिल्कुल पानी सा होगा, इतनी थिक भी नहीं होगी। और फिर दूसरी बात जो ज़्यादा हमें अहम लगती है वो ये होती है कि पता नहीं वो सही हो भी या ना हो, अच्छे साफ़ सुथरी हो ना हो, क्या पता उन्होंने सफाई के साथ बनाई है कि नहीं बनाई। मेन चीज़ें तो यही होती हैं जो हमारे सामने आती हैं। तो इसलिए अगर हम ये बना लेंगे, घर पे बना लेंगे, तो ज़ाहिर बात है हफ्ते में 1 वीक, 1 हफ्ते में 1 दफ़ा तो हम बना ही लेते हैं, क्योंकि ये हमारे आज का रमज़ान का महीना चल रहा है। तो इसमें हम अमूमन ये इमली की चटनी हमारे काम आती है, पापड़ी चाट में आ जाती है, अगर हम दही भल्ले बना रहे हैं उसमें ये काम आती है, अगर आप समोसा लेकर आते हो, समोसा घर पे बनाते हो, रोल बनाते हो, तो उसमें ज़ाहिर बात है इमली की चटनी तो लाजमी होती है। समझिए कि रमज़ान में रोज़े के साथ इसका एक लाजमी जुज़्व होता है। इमली की चटनी हो गई, दही की चटनी हो गई, ये ऐसी चटनियाँ जो हमारे साथ साथ चलती हैं। जैसे हमारा रोज़ा मुकम्मल ही नहीं होता अगर ये चीज़ें साथ नहीं होंगी। अभी आप देखिए, अभी हम बना रहे हैं घर पे और हर चीज़ को हमने देखा है। अगर हमने इमली ली है वो भी फ्रेश लेकर आए हैं। अगर हमने, और इमली की जो होती है ना, इमली की चटनी, ये मोतदिल होती है क्योंकि ठंडी होती है। आपने चमचा चलाते रहना है ताकि ये थिक हो जाए। और जो इसमें हमने गुड़ शामिल किया है, गुड़ हमारा इसमें डिज़ोल्व होना चाहिए। 1 पाव हमारे पास इमली थी, पाव ही हमने इसमें गुड़ शामिल कर दिया है। थोड़ा हमने गुड़ को कूट लिया था, आपकी मर्ज़ी है, अगर आपने ऐसे ऐड करना तो आप ऐसे कर लो।
की चटनी में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। अगर आप किसी स्ट्रीट से लोगे तो वो पतली पतली सी होगी। इसी इमली इमली की चटनी को अगर हम रेस्टोरेंट स्टाइल में देखेंगे तो वहाँ पे थिक होती है, गाढ़ी होती है। सच्ची रमज़ान का महीना है लेकिन मेरे मुंह में पानी आ गया। अब मैं इसको चेक भी नहीं कर सकती। ये देखिए मज़ेदार, इसका अरोमा इतना मज़े का है ना जब ये बन रही होती है चटनी। हम इसका चमचा चलाते रहना और देखना, जब इसमें बबल्स आने शुरू हो जाएंगे ना तब इसका ये हमारे पास समझो कि हो गई है मुकम्मल। अभी ये नहीं हुई, अभी तो ये बन रही है। ये तकरीबन आधा घंटा तो लग जाएगा। उसके बाद हम इसका एक तड़का बनाएंगे, वो भी आपको दिखाते हैं, वो मज़े का होता है। पूरा 1 वीक क्या 3-4 महीने में अगर आप इसको रखेंगे तो आराम से आपका निकल जाएगा। ये कहाँ इतनी देर तक रहती है इमली। ये तो पकोड़े आने की देर होती है, समोसे आने की देर होती है, तो इमली वो गायब हो गई। जब आप मेरी ये वीडियो देखेंगे और इसको मुकम्मल देखनी है, फुल एंड तक आपने देखनी है, फिर आपको मज़ा आएगा। फिर उसके बाद अगर आपको अच्छी लगे ये वीडियो तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ इसको शेयर भी करें, कमेंट भी करें। देखने का मज़ा तो तभी आता है ना जब आप उसको लाइक करते हो। देखिए अब ये काफ़ी गाढ़ी हो गई है। आहिस्ता आहिस्ता इसने, ये तकरीबन हमने 2 गिलास पानी शामिल किया था और ये अब तकरीबन 1 गिलास रह गया। थोड़ी देर बस हम इसे पहले और करेंगे क्योंकि थोड़ा पतली होनी चाहिए, इतनी सी होनी चाहिए। जो होती है ना इमली, वो अपना पानी ज़्यादा सोख लेती है, काफ़ी ज़्यादा तो वो अपने अंदर जज़ब कर लेती है पानी को। और इसको गाढ़ी करना चाहें तो कर सकते हैं, ये हमारी अपनी मर्ज़ी पर डिपेंड करता है। बबल्स आने शुरू हो गए हैं, जब बबल्स आने शुरू हो जाएं तो समझे कि हमारा जो मुकम्मल होने वाली है। कलर देखिए इसका कितना प्यारा है, ये देखिए कितना प्यारा है इसका कलर है। आप कलर के लिए कश्मीरी मिर्चें भी इसमें शामिल कर सकते हैं। ये देखें बस हमने इसकी इतना ही हमें इसको गाढ़ा रखना है, क्योंकि अब जब हम इसको नीचे उतारेंगे ठंडी होगी तो ये गाढ़ी हो जाएगी। तो बस हमने इसको इतनी गाढ़ी रखनी है। ये हमारी डन हो गई है। अब हम इसका बिगाड़ तैयार करते हैं, वो आपको इसका तड़का दिखाते हैं जो इसमें हमने ऐड करना है। तो इंशाल्लाह ताला माशाल्लाह से ज़बरदस्त, जो भी खाएगा अपनी उंगलियां चाटता रह जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा हमने ऑयल शामिल किया। अब हम इमली की चटनी को जो तड़का लगाना वो हम तैयार करने लगे। तो सबसे पहले हम इसमें सब्ज़ इलायची शामिल करेंगे और इसको कड़कड़ा लेंगे। और इसमें ये रेड बटन वाली हम मिर्चें इसमें शामिल करेंगे। ये देखिए इनको इसको अच्छी तरह ये हम इसमें सूंड शामिल कर देंगे। 1 चमचा तकरीबन सूंड है जो हमने शामिल कर लिया है। ठीक है, ये देखिए हमने इसको जलाना है, अच्छी तरह इसको जलाना है। इसकी कितनी ज़बरदस्त इसकी जल रहा है। बस ये हमने ऐड कर अभी बनाया है वो हमने इसमें शामिल कर दिया है। और ये देखें, ये देखें, ये देखें, जो हमारा इमली का पल्प बच गया था उसको हमने वेस्ट नहीं किया। उसी में आप ठंडा पानी डालें, उसमें काला नमक डालें
और आपके पास मज़ेदार मशरूब तैयार। ये हमारा, इसे एंजॉय करें, पिए और एंजॉय करें। और हमारी वीडियो को देखने के बाद इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट भी साथ करें कि आपको कैसी लगी है, ताकि हम आगे अच्छी से अच्छी वीडियो आपको दिखा सकें। हमारी इमली का पल्प, ये जब हमारी ये चटनी ठंडी हो जाएगी तब हम इसको इस जार में सेव कर लेंगे।